हेलो गाइस, आज मैं आपको ऑस्ट्रेलियन पैरट के कुछ बजिस पैरट के कुछ पेयर दिखाने जा रहा हूँ जिन्होंने ब्रीड किया हुआ है बहुत अच्छा। और उनमें कुछ बजरी पेयर हैं और कुछ रेड आइज पेयर हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इनके केज में क्या प्रोग्रेस है। आपको दिखाऊंगा कि इन्होंने ब्रीड किया है कि नहीं। ये भी खाली है, इसके साथ साथ ये भी खाली है, इसके साथ ये रेड आई है और इसने माशाल्लाह 7 एग ले की हो। ये बहुत ही अच्छी प्रोग्रेस ब्रीड है माशाल्लाह, रेड आई है। इसके साथ ही मैं अब आपको कुछ और पेयर दिखा देता हूँ जिसमें ये भी खाली है माशा। इसके साथ ये लॉबर्ड पेयर है, एक फिशर पेयर है और एक वाइट ब्लैक आई पेयर है। ये लटीनो का पेयर है, रेड आइज। हेलो गाइस, मैं आपको लटीनो रेड आइज पर्सनाटा के पेयर की क्रॉसिंग के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ, जिन्होंने एक माह से अलहदा केज में रखे हुए हैं इनको मैंने। और इन्होंने तकरीबन अब ब्रीडिंग के लिए तैयार हैं बिल्कुल। और ये फीमेल जो है ना बैठी हुई है और मेल अंदर बैठा हुआ है। रेड आइज पेयर है और मैं आपको अभी इसका केज दिखाऊंगा कि अभी इन्होंने एग दिए हैं कि नहीं। अभी इन्होंने कुछ भी नहीं किया हुआ क्योंकि अंदर घास लेकर गए हुए हैं, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं। जोड़ा लगा हुआ है वैसे तो, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ ये ब्रीडर पेयर है, इंशाल्लाह बिल्कुल तैयार। लटीनो पर्सनाटा येलो रेड आइज का पेयर है। अब मैं आपको कुछ